मानसून ने लगभग पूरे देश में दस्तक दे दी है। यह मौसम कामकाजी पेरेंट्स के लिए आपदा का कारण बनता है, क्योंकि बच्चे तो निश्चित रूप से बरसात का आनंद लेते हैं। बारिश वयस्कों और बच्चों दोनों के लिए बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स लेकर आती है और साथ ही बच्चों का इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर होने के कारण बच्चे सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं। लेकिन क्या आप अक्सर रात को अपने बच्चे की खांसी सुनते हैं? जी हाँ, ये खांसी न केवल उन्हें जगाती रहती है बल्कि आपको भी परेशान कर देती है। बच्चों को खांसी से छुटकारा दिलाना अक्सर मुश्किल भरा काम होता है, फिर भी अपने बच्चे को खांसी मुक्त रखना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ये दिन प्रतिदिन की गतिविधियों को अत्यधिक प्रभावित कर सकती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि खांसी गले का एक सामान्य कार्य होती है। जब हवा गले में जमी बलगम से निकलने की कोशिश करती है तो नाक में मौजूद हमारी कफ झिल्ली संक्रमण से लड़ने के लिए अतिरिक्त कफ को स्रावित करना शुरू कर देती है। जब बलगम श्वास नली की यात्रा करता है तो हमारे गले को खांसी के माध्यम से कफ से छुटकारा पाने के लिए मजबूर किया जाता है। इसके अलावा खांसी को नाक गुहा में एलर्जी या परेशानियों द्वारा भी ट्रिगर किया जा सकता है। जब आपका बच्चा बिस्तर पर जाता है तो उसकी खांसी और ज्यादा बढ़ जाती है। ये काफी परेशान कर देने वाली सच्चाई है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब हम लेटते हैं तो नाक से बलगम गले में आ जाती है, जिससे खांसी के लगातार झटके बढ़ते हैं। वैसे तो खांसी के लिए मार्केट में कई दवाएं अवेलेबल हैं, लेकिन ये जड़ से राहत नहीं दे पाती। वास्तव में ज्यादातर बच्चों को खांसी की सिरप पीने के बाद नींद आने लगती है। इसके अलावा ये सिरप भी समस्या के मूल कारण का इलाज नहीं कर पाती, यानी कफ को खत्म करना उनके लिए मुमकिन नहीं होता। ऐसे में समस्या का हल करने के लिए ज्यादातर माएं घरेलू नुस्खों पर निर्भर रहती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे प्रभावी नुस्खों के बारे में जो रात में आपके बच्चे की खांसी को कम कर सकते हैं और आपके बच्चे और आपको शांतिपूर्ण नींद दे सकते हैं। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि जब बच्चों को खांसी शुरू होती है तो सबसे पहले माएं अपने बच्चों को भाप दिलवाती है। वाष्पीकरण कफ को ढीला करके और उसे बाहर निकालने में मदद करता है, लेकिन इसका ज्यादा इस्तेमाल आपके बच्चे के लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। लहसुन और सरसों के तेल ये प्राकृतिक मिश्रण ऐसे मामलों में बेहतरीन काम करता है। इसी के साथ ही आपको बताते चले कि शहद बच्चों की खांसी का सबसे अच्छा इलाज है। हैरानी की बात यह है कि इसकी चिपचिपी प्रकृति बलगम को खत्म करने में मदद करती है। ये मुंह में लार के उत्पादन में वृद्धि करने का काम भी करता है, जो कफ को पतला करने में मदद करता है। काली मिर्च एक एंटी माइक्रोबियल एजेंट के रूप में काम करती है, जो संक्रमण के कारण बैक्टीरिया को मारने में मदद करती है। ये क्योर एंड हेल्थ डेस्क रिपोर्ट।